गुड मॉर्निंग बच्चों। आज हम पढ़ेंगे क्लास फर्स्ट में इंग्लिश सब्जेक्ट इंग्लिश में हमने इससे पहले वाली वीडियो में शॉर्ट साउंड ऑफ ओ पढ़ा था। ओ में हमने पढ़ा था मीनिंग, वर्ड मीनिंग। आज हम पढ़ेंगे शॉर्ट साउंड ओ में सेंटेंस, शॉर्ट साउंड ओ सेंटेंस। इससे पहले भी हमने पढ़ा था ए ई आई ओ यू। यू नहीं पढ़ा था हमने, ओ पढ़ा था। तो ओ के हम क्या पढ़ेंगे? मीनिंग और सेंटेंस। मीनिंग हम पढ़ चुके हैं, सेंटेंस पढ़ेंगे। सेंटेंस में है, स्टार्ट करते हैं। ए डॉग, DOG डॉग। डॉग मीन्स कुत्ता। ए मीन्स ए डॉग, ए कुत्ता। ए फॉक्स, फॉक्स मीन्स लोमड़ी, एक लोमड़ी। ए लॉग, लॉग मीन्स होता है लकड़ी का गट्ठा। लॉग मीन्स क्या होता है? लकड़ी का गट्ठा। ए लकड़ी का गट्ठा। ए पॉट, एक बर्तन। पॉट मीन्स होता है बर्तन, एक बर्तन। ए डॉग, एक कुत्ता। ए फॉक्स, एक लोमड़ी। ए लॉग, एक लकड़ी का गट्ठा। ए पॉट, एक बर्तन। नेक्स्ट है, दिस इज ए हॉग। हॉग मीन्स क्या होता है? अंगूठी। HOG हॉग, हॉग मीन्स अंगूठी। दिस इज ए हॉग, हॉग मीन्स होता है अंगूठी। दिस मीन्स यह, इज मीन्स है, ए मीन्स एक, हॉग मीन्स अंगूठी। यह एक अंगूठी है। ए बिग बॉक्स, बिग मीन्स होता है BIG, बिग। बिग मीन्स होता है बड़ा। बॉक्स मीन्स होता है संदूक। ए मीन्स एक बड़ा संदूक। नेक्स्ट है, ए फॉक्स हैज ए टॉप। ए मीन्स एक, BOX बॉक्स, बॉक्स मीन्स होता है संदूक। हैज मीन्स होता है रखना। ए मीन्स एक, TOP टॉप, टॉप मीन्स होता है लट्टू। लट्टू वो होता है बच्चों का जो घुमाते हैं ना, बच्चे खेलते हैं, उसको टॉप बोलते हैं। एक लोमड़ी के पास एक लट्टू है। क्या है? एक लोमड़ी के पास एक लट्टू है। ए बॉक्स हैज ए टॉप। एक लोमड़ी के पास एक लट्टू है। दिस इज ए कॉट। कॉट मीन्स होता है खाट या चारपाई। COT कॉट, कॉट मीन्स खाट या चारपाई। दिस इज ए कॉट, यह एक खाट है। ही हैज ए बुक, बुक मीन्स होता है, बुक मीन्स होता है पुस्तक। ही हैज ए बुक, उसके पास एक पुस्तक है। उसके पास एक पुस्तक है। रिपीट कर लेते हैं। दिस इज ए हॉग, हॉग मीन्स होता है अंगूठी। यह एक अंगूठी है। ए बिग बॉक्स, बॉक्स मीन्स होता है संदूक, एक बड़ा संदूक। ए बॉक्स हैज ए टॉप। एक लोमड़ी के पास एक लट्टू है। दिस इज ए कॉट, यह एक खाट है। कॉट में चारपाई और खाट एक ही होता है। ही हैज ए बुक, उसके पास एक पुस्तक है। तो बच्चों आज हमने क्या पढ़ा? शॉर्ट साउंड ओ के सेंटेंस। इससे पहले हमने मीनिंग पढ़े थे। बॉक्स, ऑक्स, टॉप, कॉट, काउ, डू, ऑफ, आउल, डॉल, ऑन, हॉट, गॉट, सन, टॉय, गो, लॉ, बुक, स्पून। ये हमने मीनिंग शॉर्ट साउंड ऑफ ओ के पढ़े थे। आज हमने क्या पढ़े? सेंटेंस। तो आपको ये कॉपी में वर्क करना है और अपनी अपनी टीचर को सेंड करना है, क्लास टीचर को व्हाट्सएप पर सेंड करना है होमवर्क करके। थैंक यू।